यार ऐसे चाय पे तो हर प्रॉब्लम का सोल्यूशन मिल जाता है, लेकिन इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन मिल ही नहीं रहा। यार मेरा भी आरबीआई ग्रेड बी का एग्जाम आने वाला है, लेकिन समझ नहीं आ रहा तैयारी कहाँ से करूँ। यार मेरा भी यूजीसी नेट का एग्जाम है। एक्सक्यूज मी परेशान स्टूडेंट्स, ये चाय कितने की है 15 रुपए की। क्यों? और इनकी कितनी पी जाते हो वैसे? 2। मतलब 30 रुपए दिन के। इससे भी कम में तुम अपने आरबीआई और यूजीसी की एग्जाम की तैयारी कर सकते हो। टेक्स्ट बुक पास एलाइट पे बड़े एग्जाम्स जैसे यूपीएससी, कैट, आईआईटी, नीट जैसे बड़े एग्जाम की तैयारी शुरू कर सकते हो। सही है। अभी और सुनो भाई, इस पर सेल चल रही है, पावर प्ले सेल, जिसमें पास एलाइट मिलेगा डिस्काउंटेड प्राइस पर।